अगर आपका आईफ़ोन का बैक ग्लास डैमेज होता है तो कितना बड़ा छेद पड़ेगा आपके ऊपर, चलिए आपको बताता हूँ। आईफ़ोन 12 मिनी और 13 मिनी है आपके पास तो 30,000 उनका अराउंड एस्टिमेटेड कॉस्ट पड़ेगा। आईफ़ोन 12 और 13 है आपके पास तो 35,000 के आसपास खर्चा होगा। आईफ़ोन 12 प्रो और 13 प्रो है आपके पास तो 40,900 रुपीज़ के अराउंड एस्टिमेटेड कॉस्ट आएगा। आईफ़ोन 12 प्रो मैक्स और 13 प्रो मैक्स है आपके पास तो 48,000 के आसपास पड़ेगा। आईफ़ोन 14 प्रो और 14 प्रो मैक्स है आपके पास तो 49,000 और 55,000 का अराउंड एस्टिमेटेड कॉस्ट आएगा। लेकिन अगर आईफ़ोन 14 और 14 प्लस है आपके पास तो 15-16 हज़ार का ही खर्चा होगा बैक ग्लास डैमेज का। और ऐसा इसलिए क्योंकि आईफ़ोन 14 और 14 प्लस में एप्पल ने इंटरनल डिज़ाइन को चेंज किया, जिसके वजह से एप्पल इन आईफ़ोन का बैक ग्लास रिप्लेस करके देते हैं। 14 और 14 प्लस के अलावा जितना भी आईफ़ोन्स है, उन पे बैक ग्लास को एप्पल चेंज नहीं करता, सीधा फ़ोन ही रिप्लेस कर देते हैं और इसलिए कॉस्ट भी इतना ज़्यादा होता है।